के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, वी आर ऑलरेडी रीच टू द एंड ऑफ द बीए, बीए का आखिरी स्टेज पर पहुंच गए हम। द लास्ट टॉपिक इज द यूजर फॉर्म्स। आई थिंक फ्यू डेज मीन्स टू थ्री क्लासेस अनवर्ड्स वी आर डिस्कसिंग द व्हाट इज मेंट बाय द यूजर फॉर्म एंड हाउ टू क्रिएट द यूजर फॉर्म, various properties and various form controls, all these things are we are discussed very well. We are also doing some practices, some of the experiments also. First of all, we are written some two numbers addition, then after that another day, second day we are created one, all the arithmetic operations like addition, subtraction, multiplication with the help of 6 or 7 test boxes and labels, 2 commands, one clear command, second one is the result command button. Then after that, further we are created one calculate the form to implement all the arithmetic operations like a simple calculator, addition, subtraction, multiplication and division and clear. So we are added 16 buttons, one text box. We seen that coding was given another one day revision. So due to that reason, I don't show any PPT presentation or the previous calculator program. We're already spent 2 days. So now today, according to announcement, we discussed फॉर्म कंट्रोल्स। आज का क्लास में जैसे हमने कल का क्लास में मैंने अनाउंसमेंट किया है, सो आज का क्लास के अंदर हम जो बचा हुआ फॉर्म्स कंट्रोल्स का बारे में बातचीत करेंगे, डिस्कस करेंगे, साथ साथ एक्सपेरिमेंट्स प्रैक्टिकल भी करेंगे। ओके, सो नाउ आई वांट टू शेयर माय स्क्रीन, वी विल एंटर इनटू द प्रैक्टिकल सेक्शन। ओके, सो फ्रेंड्स, आई वांट टू ओपन ए न्यू एक्सेल वर्कबुक। प्लीज आप कृपया ध्यान दीजिए, अभी मैं एक नया वर्कबुक को खोला है, वाज ओपन अ न्यू वर्कबुक। ओके, देन आफ्टर दैट डेवलपर विजुअल बेसिक इंसर्ट यूजर फॉर्म, दिस इज द माय फर्स्ट फॉर्म यूजर फॉर्म 1। देन वांट टू यूज दिस मींस ऑलरेडी another thing is also you are discussed a combo box, so I want to change my form title, means logical name. This form is com combo box ka bare mein ye form design karna chahte hain hum, so logical name combo box diya hai, caption ke andar अब जो भी नाम डिस्प्ले का यूजर फॉर्म को अंदर जगह पर कॉम्बो बॉक्स प्रैक्टिस वगैरह। देन आफ्टर दैट वी वांट टू चेंज द बैकग्राउंड कलर ऑफ दिस फॉर्म। ओके, देन फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टडी लिटिल बिट properties of this combo box. Please zoom your screen, who's are joined through mobiles, jinhone mobile ka dwara login kiya kripya meharbani se zoom kariye screen ko, jo main pointing kar raha hu combo box, please simply click kada and drag it here. This is the combo box form control. Okay, then I selected here simply pressed F4. I want to see the properties of the combo box. Today in our class we discuss about the combo box and list check box and radio buttons. Okay, so now friends, here the logical name is the common. So suppose I am using this combo box for trade selection, combo will indicate the combo
box trade. Day by day, we will improve our skills. Suppose if you are using a text box for result purpose, TXT result. Calculator, you are observed now, command buttons. For if you want to type one, so the button name was given, CMD means command button one, like that. Next. Here, in this combo box properties, remaining maxima same, height, width, the alignment means auto size or font. We don't discuss all these common things. The main thing is this combo box having one property that is called as a value. This one value. So if you want to get the value or item of the selected item of the combo box, combo box ka mukhya uddeshy ye hai. डाटा एंट्री करते समय पर यूजर के लिए एंड यूजर के लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर पर्पस वी आर प्रोवाइडिंग सम ऑप्शंस थ्रू दिस कॉम्बो बॉक्स मल्टीपल ऑप्शंस देन यू कैन सेलेक्ट वन ऑफ द ऑप्शंस सो दीज ऑप्शंस आर नॉट डिस्प्लेड ओपनली मींस डायरेक्टली द फॉर्म रन करते समय पर स्क्रीन पर फॉर्म पर सारे एक ही बार एक ही साथ दिखाई नहीं देगा जब तक यूजर इस कॉम्बो बॉक्स का बटन सेलेक्शन टैब पर क्लिक नहीं करेंगे तब तक डिस्प्ले नहीं करेगा है सो टेक्स्ट कॉम्बो बॉक्स पर टेक्स्ट नाम से एक ऑप्शन है सॉरी फ्रेंड मैडम गुड मॉर्निंग मैं ऑनलाइन क्लास चल रहा है हां मैं कह रहा हूं ट्रेड पर्पस आई एम यूजिंग आई वांट टू सेलेक्ट द ट्रेड है ना सेलेक्ट ट्रेड या तो देन अभी छोटा साइज दिखा दे विल सोन ए लिटिल बिट स्मॉल साइज ओके इफ यू वांट टू इंक्रीज दिस फॉन्ट देन यूज द फॉन्ट प्रॉपर्टीज दिस कॉम्बो बॉक्स एफ फॉर फॉन्ट दिस वन यू कैन इंक्रीज द साइज सपोज बोल्ड ओके ग्रेट एट दिस मोमेंट आल्सो आई कैन रन माय फॉर्म इसी समय पर भी मैं फॉर्म को रन कर सकता हूँ सो इट विल शो लाइक दिस बट इफ आई एम क्लिकिंग हियर देयर इज नो डॉट अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो कोई डाटा दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि जस्ट यू आर एडेड फॉर कंस्ट्रक्शन पर्पज यू कैन एड द आइटम्स थ्रू कोडिंग कोडिंग द्वारा हम इसके अंदर ऑप्शन को एड करना पड़ेगा तो इसको अंदर ऑप्शन एड करने के लिए ट्रेड पर क्लिक करते समय पर क्या कोपा डीटीपी एसपी मान लीजिए फैशन डिजाइनिंग ये तो लाइक दैट सीएचएनएम यू कैन ऐड द नंबर ऑफ ट्रेड्स सिंपली डबल क्लिक प्लीज ऑब्जर्व रुपया सभी से अनुरोध कर रहा हूं मैं फॉर्म पर फॉर्म कोडिंग के लिए बट हियर बाय डिफॉल्ट इवेंट राइट Here, click event. Then simply click on that event tab and select initializer. The initialize event will indicate whenever the user it can load or execute, run the form automatically. User form initialization event will be implemented like a constructor. Programming under the oops may constructor hai. So whenever the object is created, constructor will automatically create. कनेक्टर को अलग कॉल करने के लिए जरूरत नहीं सो इन द सेम वे फॉर्म रन करते समय पर फॉर्म को एग्जीक्यूट करते समय पर ऑटोमेटिकली बैक एंड में अगर आप कुछ टास्क परफॉर्म करना चाहते हो तो कुछ काम करना चाहते हो तो उस काम को आप इवेंट के अंदर लिखना पड़ेगा चलिए तो इनिशियलाइजेशन इवेंट के अंदर मैं कॉम्बो बॉक्स के अंदर आइटम्स एड करना चाहता हूँ तो कॉम्बो बॉक्स का आइटम्स को एड करने के लिए फ्रेंड्स फॉर्म इंस्टॉलेशन का अंदर हमें लिखना है क्या इसके साथ हम ऐड करना चाहते हैं विथ दैट पर्टिकुलर कॉम्बो बॉक्स वन नेम क्योंकि द नेम लॉजिकल नेम COMBO कॉम्बो BOX बॉक्स ठीक है तो इसका नाम भी वही है नहीं तो ट्रेड COMBO बॉक्स चलिए इसको क्लोज कर दूंगा मैं Now you please try to understand for implementation of this
logical names. Form, I selected the combo box means control. COMB trade, TRADE. That means trade purpose काम में लिया गया combo box है. Programmer को coding लिखने वालों को पता होने के लिए ये trade क्या है. Form तो combo box का था, ठीक है. अब ये combo box किस लिए काम में ले रहे हैं, हम trade के लिए. So trade mention करना चाहता हूँ, तो इसलिए combo box का name मैंने वैसे दिया COMB combo box, then ट्रेड विल इंडिकेट द ट्रेड पर्पस काम में लिया गया कॉम्बो बॉक्स. ओके सो फ्रेंड्स हियर विथ इनिशियलाइजेशन का अंदर लिख रहे हैं COMB कॉम्बो बॉक्स TRADE ट्रेड. मतलब उस कॉम्बो बॉक्स के अंदर ऑप्शंस ऐड करने के लिए विथ ऑप्शन का सहारा से हम करते हैं, विथ का आगे कॉम्बो बॉक्स नेम लिखना है, फिर ऑप्शंस ऐड करने के लिए डॉट ADDITM ऐड आइटम, फिर डबल कोटेशन का अंदर सपोज जितना भी ट्रेड्स आप मेंशन करना चाहते हैं, एक तो कोपा, इन कॉपी पेस्ट डीटीपी CSA, DTPO, IBM, Advanced Diploma in IT, within the bracket, IBM. We can add further extra modification through changing the code. After finishing of your items, जितना भी items आप इस combo box के अंदर add करना चाहते हैं as options, form initialization के अंदर with that combo box name, then आगे dot add item का साथ से लगातार mention कर सकते हैं, साथ में and with, मतलब मेरा definition समाप्त, and सब तो now we are going, मैं form पर गया run कर रहा हूँ. ऑब्जेक्ट वाइज हाँ ये गलत नाम लिया होगा, ये क्या है ना COM लिखा है, COMB लिखना कमेंड है ना, COMB हमने कोडिंग में वो लिखा COMB, इसलिए ऑब्जेक्ट नॉट फॉर्म्ड. कुछ बच्चों कुछ स्टूडेंट्स का ये मतलब एरर्स आने लगा, कुछ ने व्हाट्सएप किया, प्लीज कंपेयर द लॉजिकल नेम्स. COMB COMB वो भी लिखा है, क्या लिखा है COMB, इसको क्लोज कर रहा हूं मैं फुल बॉक्स को. अब देखिए ये है कॉम्बो बॉक्स, यानी प्रॉपर्टीज का आगे लिखा COMB कॉम्बो बॉक्स ट्रेड, ट्रेड पर्पज हमने काम में लिया लॉजिकल नेम. तो हम फॉर्म पर जाके COMB कॉम्बो ट्रेड अभी बराबर हो गया, पहले गलत नाम था, अब रन करते हैं. क्रिकेट एयर फ्रेंड्स क्लिक किया कोपा डीटीपी सीएसए, सपोज आई सेलेक्टेड सीएसए कोपा ओके डीटीपी. हाउ कैन आई अंडरस्टैंड नहीं तो, how can get the item, उस item was selected from through combo box का द्वारा जो item को मैंने select किया, उस item को मैं कैसे get कर सकता हूँ for other future coding purpose, so we can implement that, okay. So now we are discussing step by step. Suppose I want to insert means already rules forcefully. Add one label here. Add. So label add करने के बाद properties में जाके caption, caption के अंदर क्या combo box usage practice, like this.
Fair font. So if I want to move that one, select it and touch that one. Whenever this symbol is there, appear, then you can drag your mouse. Mouse ka sahaya se drag karke hum select kar. Some of the people selection sir, I cannot able to move these controls. Main controls ko move kar nahi pa raha hum. Set purpose I am doing here step by step. Then for information purpose, I select one label and add it here in that caption. Select your trade. We are giving the indication to the user that entry purpose. Trade was also given the meaning, but we are providing clarity for data entry purpose. Okay, select your trade. You want to step move one step little bit. Look at here, barabar equivalent purpose, and it is also like that. Then सेलेक्ट योर ट्रेड करेंगे इसमें से फेयर सेलेक्ट किया गया ट्रेड को नीचे डिस्प्ले करने के लिए नास्कास वी आर ऑलरेडी डन तो इसी को काम में लेंगे राइट क्लिक कॉपी पेस्ट डुप्लीकेट देन चेंज द कैप्शन सेलेक्टेड ट्रेड जो आपने सेलेक्ट किया है वो ट्रेड नीचे डिस्प्ले करेंगे इन द टेक्स्ट बॉक्स वी आर एडिंग वन टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल टेक्स्ट बॉक्स फर्स्ट वन इज कॉम्बो बॉक्स दिस वन इज टेक्स्ट बॉक्स डोंट मेक एनी कंफ्यूज नाउ Message means box. Simply, we want to display the result. So whenever I select one item, now I want to show that result in the text box. For that purpose, I can write the code on the combo box. जब भी combo box के अंदर एक item select कर के item को मैं तो result text box के अंदर display करने के लिए combo box के ऊपर double click करके coding में लिखना है. जो कॉम्बो बॉक्स में सेलेक्ट किया गया आइटम को कहाँ लिखना है इन फ्यूचर करेंगे हम एक्सेल सीट पर लेकर जाएंगे अभी टेक्स्ट बॉक्स के अंदर डिस्प्ले करने के लिए TEXTBOX1 पहले टेक्स्ट बॉक्स पे है अभी इसलिए टेक्स्ट बॉक्स 1 माना जाते हैं TEXTBOX1 टेक्स्ट बॉक्स 1.txt सो टेक्स्ट बॉक्स 1 इज द टेक्स्ट बॉक्स फॉर्म कंट्रोल पहले 1 टेक्स्ट बॉक्स उसका प्रॉपर्टी टेक्स्ट है मतलब टेक्स्ट बॉक्स के अंदर टेक्स्ट क्या लिखना है वो बता रहे हैं क्या लिखना है एम बी कॉम्बो बॉक्स डॉट अगर डॉट टाइप करते समय पर इस तरह विंडो नहीं आ गया तो मतलब ये स्पेलिंग मिस्टेक प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड आफ्टर टाइपिंग ए कंट्रोल नेम इफ यू आर प्रेसिंग द डॉट सिंबल इफ दीज प्रॉपर्टीज आर अपीयर दैट कंट्रोल फॉर्म कंट्रोल इज करेक्ट एनी स्पेलिंग मिस्टेक इज देयर देन After pressing the dot symbol, these form properties, sorry, form control properties are not displayed. So that is a simple indication. Okay. Combo box के अंदर मैंने भी discuss किया आप लोगों से इसको get करते हैं बस इतना. Now I want to go to my means user form. That's simple. Then want to execute it. Selected. Suppose IBM. Your IBM ADT IBM. Okay. So now this font. Our global font change नहीं. अब font में बड़ा कि form control के अंदर font भी बढ़ेगा. नहीं तो अलग अलग की properties पर जाके font size बढ़ाना पड़ेगा.
तो टेक्स्ट बॉक्स का फॉन्ट साइज बढ़ा रहा हूं मैं, तो भी बोल्ड कर देंगे हम 16, तो 20 जो भी है 18। ओके नाउ वी आर रनिंग DTPO. I am selecting the DTPO from the combo box, but the result is appeared in the text box. Okay, again, COPA or DTP. Yes, yes. अब इट इज कैसे हो रहा है? फॉर्म लिया मैंने, फिर कंट्रोल फॉर्म कंट्रोल, फिर फॉर्म कंट्रोल कॉम्बो बॉक्स फॉर्म कंट्रोल के अंदर ऑप्शंस कैसे ऐड किया मैं फॉर्म पर, प्लीज लुक एट हियर, फॉर्म के ऊपर खाली जगह पर डबल क्लिक किया, इवेंट विंडो खुल गया, इवेंट विंडो में क्या किया है, इनिशियलाइज ऑप्शन को सेलेक्ट किया, ये रहा इनिशियलाइज, सो फॉर्म इनिशियलाइजेशन दिस इवेंट के अंदर ये कोडिंग ऐड किया है, डॉट ऐड आइटम विद कॉम्बो ट्रेड सीओएमबी लॉजिकल नेम, कॉम्बो बॉक्स का नेम चेंज किया, कॉम्बो बॉक्स फिर कोडिंग में काम में ले रहे हैं, नेम लॉजिकल नेम इन आवर कोडिंग, देन आई वांट विद दैट पर्टिकुलर फॉर्म कंट्रोल कॉम्बो बॉक्स ट्रेड एंड डॉट ऐड आइटम डीटीपी लाइक ऑप्शन के द्वारा हम ऑप्शन में मतलब जितना भी आप ऐड कर सकते, तो फर्स्ट टॉप पर सपोज मान लीजिए FDT, so then dot add item FDT, or suppose alphabetically you can add it, or anyway, then control V, SP English. SP Hindi. Technical practice. You can add like that number of phrases. Again, I want to run it. Okay, dear friends. I want to click here. पहले ये FDT नहीं था. SP Hindi or SP English. FDT selected. Okay, I think you understand this one. We'll go to the next control. So now, friends. I want to close this to all insert user form, second form. Now we will discuss about the checkbox. Checkbox ka bare mein hum discuss karenge. So first of all, I want to add my ये फॉर्म चेक बॉक्स के लिए चेक बॉक्स फॉर्म फॉर ये फाइल नेम यू कैन गिव इट एनी नेम बट हियर लास्ट टाइम यू ऑब्जर्व ना यू इनिशियली आई वांट टू चेंज दीज फॉन्ट साइज इज अफेक्टेड ऑन एंटायर मींस ऑल द फॉर्म कंट्रोल्स व्हिच आर एडेड आर इंसर्टेड इन दैट पर्टिकुलर फॉर्म अतः इस फॉर्म को ऊपर इन फ्यूचर जो भी कंट्रोल का हम ऐड करते हैं उस कंट्रोल को ऊपर भी इस फॉर्म फॉन्ट साइज को नहीं तो बोल्ड इटैलिक जो भी हम सेलेक्ट करते हैं ये सारे इंप्लीमेंट करेगा लागू करेगा यानी अलग अलग कंट्रोल को दोबारा हम अप्लाई करने की जरूरत नहीं जरूरत ना तो तब चेंज कर सकते इफ यू आर नीडेड टू चेंज द डिफॉल्ट फॉन्ट साइज देन यू कैन चेंज इट बट इफ यू वांट टू अप्लाई ए पर्टिकुलर फॉन्ट एंड स्टाइल देन यू कैन सेलेक्ट दैट वन थ्रू दिस फॉर्म प्रॉपर्टीज फॉन्ट एंड फॉन्ट साइज ओके The background color next friends here our aim is we want to discuss about the checkbox this is the checkbox control I clicked and dragged here for showing purpose I want to show this one then in this one caption checkbox one suppose if I want to fees there yes or no technically adhiktar humne font wagar apply karne ke liye kaam mein lete bold italic underline okay suppose bold
I think please you people sir observed here, this is the small checkbox. Okay, just I run, simply add one checkbox and try to run, it will be executed. Ek checkbox ko maine add kiya hai, run karke dekh raha hu, is tarah dikha diya displayed here. If I click here, tick and untick checkbox, but there is no result. Okay, if you want to implement one action, matlab isko tick karne ke wajah se ek action ko implement karna chahta hai, always you can remember it, you can write the program or coding in back end. This control ka piche coding likhna zaruri hai. I was already explained so many times, mentioned or informed to you people. आप लोगों के लिए मैंने बहुत बार मतलब बहुत सारे क्लासेस में मैंने समझाया है, अगर कोई भी कंट्रोल का द्वारा एक इवेंट को फुलफिल करना है तो वापस कंट्रोल के लिए बैकएंड में कोडिंग लिखना जरूरी है. ओके, सो इन दिस एग्जांपल वी वांट टू चेंज द फॉन्ट मींस बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन. ओके, फॉर दैट पर्पस वी नीड वन टेस्ट बॉक्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल इंप्लीमेंट द checkbox na. So for we want to change this form properties, form properties caption. So we are doing check checkbox. Okay, checkbox purpose, practice purpose we are using this form. Then after that I want to insert one text box, kyunki I want to implement these checkbox result on that text box. Checkbox ka jo result hai event mein text इंप्लीमेंट करना चाहता हूं. सो आई टेक वन टेक्स्ट बॉक्स, आई क्लोज इट हियर, आई वांट टू मूव दिस वन. ओके, इफ आई वांट टू राइट समथिंग ऑन द टेक्स्ट बॉक्स देन अगेन प्रॉपर्टीज F4, आई सेलेक्टेड द टेक्स्ट बॉक्स एंड सिंपली क्लिक्ड हियर. Text box properties are appeared. Suppose I want to change the logical name txt for text box. Then font purpose miss text box ko kaam mein liya, font options. Okay, suppose ajeeb which is an ugly, not it's a nice appearance, ghata sakte hain. Now I want to move here bold again. For practice purpose I want to add another box toolbox. Click it here, the checkbox, simply click, drag it and drop it. Properties this checkbox 2. Okay, then italic. So how this bold and size will be appear, these font style bold and size 20 or something, we are already set this form properties. Form properties initially mein humne set kar liya hai, so wahi settings means wo font size, font style will be affected on this entire form controls. Okay, now पता है इसको दूसरे जल्दी से करना है तो किया फिर पेस्ट. कई बार एक स्टूडेंट ने पूछा है चालू सक्सेना अलाहाबाद, सर मैं कॉपी करता हूं लेकिन मेरे को दिखाई नहीं दे रहा, ये कह रहा है नहीं इनके ऊपर प्लीज अदर हियर देन सेपरेट दिस वन, ओरिजिनल इज बैक एंड, डुप्लीकेट इज फ्रंट एंड, देन यू कैन ड्रैग एंड मूव इट. तो डुप्लीकेट को क्या करना है, सेलेक्ट करके आप मूव करना पड़ेगा, सेपरेट करिए इसको. कॉपी तो हो रहा, पहचान नहीं पा रहा. Okay, so friends, with the help of the grid lines you can move it. Now one is bold, second one italic, third one is underline, caption, combo box 3, please don't make any confusion, combo box 3, third one. Okay, then underline, suppose size is very less, or can select this also and drag like this, then after that select here underline. Okay,
So these are the three tick boxes. I want to add some text in the text box. Text box के अंदर text लिखने के लिए text पर click करके properties windows का अंदर text नाम से एक option है text. So I want to add some text here. NSTI. Noida. Okay. So friends, here already from that form fonts bold is applied. So I want to remove that bold option here because we want to observe the result. Na, ye bold mein hata ke regular kar normal. Okay. So now, if I want to run this form, the text is affected bold, italic, underline. At this moment, there is no coding. Just we are designing construction. Again, no problem. You can check it, run it. Understand, Noida? But there is no result. We want to write the code. When I clicked the bold check box, immediately the result is affected on this text box text. जब भी मैं बोल्ड चेकबॉक्स पर क्लिक करता हूँ एनेबल टिक मार्क किया तो बोल्ड होना चाहिए, दोबारा टिक किया तो अनबोल्ड होना चाहिए. चेकबॉक्स का अंदर क्या है, टिक करने की वजह से इट कैन फुलफिल टू थिंग्स. वन इज इधर ट्रू और फॉल्स, यस और नो. ओके, सो अगर हम इस पर टिक किया तो ट्रू माना जाता है, ट्रू है तो बोल्ड होना है, अगर ट्रू नहीं है टिक को हटा दिया तो फॉल्स, फिर नॉर्मल होना है अनबोल्ड. So now please observe here friends, I am writing coding. For that purpose simply applying the double click. मैं bold के लिए coding लिखना चाहता हूँ, तो double click कर रहा हूँ. The private sub checkbox one. तो जी अगर आपने suppose logical को भूल गए हैं तो इसको क्या करना है, select किया हमने checkbox one, so इसको क्या करना है, CHK checkbox bold BOLD for identification purpose. Italic. चेकबॉक्स 1 2 3 कंफ्यूजन सी एच के इटालिक, मतलब इटालिक के लिए यूज किया गया चेकबॉक्स है इटालिक. फिर सी एच के विल इंडिकेट द चेकबॉक्स, अंडरलाइन यू लाइन लिखी, अंडरलाइन के लिए यू लाइन, दैट इज डिपेंडिंग अपॉन द यूजर प्रोग्रामर. ओके, नाउ डबल क्लिक टिकट यार प्राइवेट सब चेकबॉक्स bold underline before one, now it was changed na. So here jab checkbox par click karte samay par text box ke andar pada hua text ko bold karna please. So isko kya karte hain, hum if se check karte hain checkbox whether the user is checked or not, means ek bar hota na check karne ke liye, means after finishing the exam students are asking for results. क्लासरूम में टीचर ने एग्जाम कंडक्ट करने के बाद स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सर जी रिजल्ट बताइए, तो मैंने रिजल्ट बताना, देन दैट टाइम टीचर बेटा चेकिंग नहीं हुआ है. ओके, सो इट इज नॉट चेक. आफ्टर रीडिंग द रिप्लाई मींस जवाब के बाद अगर सही है तो टिक करेगा, गलत है ना तो क्रॉस करेगा. सो दैट इज कॉल्ड इन द चेक बॉक्स आल्सो, इफ यू आर चेक that is true. If you are unchecked means you are not putting mark by default. Okay, false. How it is? अगर वो भी देखना चाहते तो हम कैसे देख सकते हैं, ये है ना, this one is the checkbox bold. Bold checkbox का properties. अब इसका अंदर value देखिए. Dot value properties false है. True है तो ये tick करे automatic. By default false. Okay. So now. Just I'm showing here. हाँ, if हमारा control नाम क्या, CHK bold dot, देखिए dot press किया properties आ गया, true है ये value is equal to true. अगर true हो गया तो if का साथ then पता है हमें, फिर क्या करना है, टेक्स्ट बॉक्स का अंदर पड़ा हुआ टेक्स्ट को, टेक्स्ट बॉक्स वन डॉट टेक्स्ट इज इक्वल टू
पर इसका फॉन्ट प्रॉपर्टी सेट करना। टेक्स्ट तो ऑलरेडी है, टेक्स्ट बॉक्स वन डॉट चेंज किया क्या हमने प्रॉपर्टी ने, आई थिंक यू आर ऑलरेडी सेव सेव्ड, देन यू कैन ऑब्जर्व इट फॉन्ट, सो यू आर यूजिंग दैट वन ओनली। क्या करना है, TXT FONT फॉन्ट डॉट। अब इसको क्या है, टेक्स्ट बॉक्स का अंदर जो टेक्स्ट का है ना उसका फॉन्ट प्रॉपर्टीज में जाएंगे, फॉन्ट डॉट देखिए बोल्ड, बोल्ड करना है इसको, इज इक्वल टू ट्रू करेंगे। मैं दोबारा समझा रहा हूं प्लीज, अगर चेक बॉक्स पर टिक किया है तो ट्रू माना जाते हैं, ट्रू मींस इट इज ऑलरेडी टिक, टिक मींस ट्रू, और इफ इट इज ट्रू देन टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो फॉन्ट अप्लाई करने के लिए टेक्स्ट बॉक्स का नाम लिख के डॉट फॉन्ट एंड डॉट इटैलिक अंडरलाइन, फॉन्ट का प्रॉपर्टीज रेगुलर बोल्ड, फिर इज इक्वल टू ट्रू एनेबल करेगा, फॉल्स आने तो डिसेबल करेगा, मतलब अब क्या करेगा बोल्ड को इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है, इट कैन इंप्लीमेंट द बोल्ड स्टाइल। ओके, सेकेंड ऑप्शन, सपोज इफ यू वॉन्ट अनबोल्ड, एक बार बोल्ड किया अपने फिर अनबोल्ड करना है, सेम इसी को लिखना है, टेक्स्ट बॉक्स फॉन्ट डॉट फॉन्ट, दोबारा प्रैक्टिस के लिए टी, ये लॉजिकल नेम फॉन्ट मेरा ये टीएक्सटी फॉन्ट, डोंट मेक एनी कंफ्यूज, फॉन्ट प्रॉपर्टीज इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ, फॉन्ट डॉट देखिए ये है, फॉन्ट नेम भी है इंप्लीमेंट करने के लिए, अभी हम क्या करना है बोल्ड को इज इक्वल ट्रू और फॉल्स, अभी फॉल्स करना क्योंकि ऑलरेडी ऊपर बताया मैं ट्रू करने के लिए, इफ एंड तो क्या करना है एंड, इसलिए तो शुरू में इफ एंड लूप सेलेक्ट सेलेक्ट हमने कैलकुलेटर में काम में लिया, सो स्टेप बाय स्टेप यू आर लर्निंग ना इंप्लीमेंटिंग, सो इफ इफ एक बोल्ड को हमने टिक किया तो बोल्ड करेगा, नहीं तो अनबोल्ड करेगा, एक को लिखा हमने रन करके देखते हैं ताकि दूसरा को बाद में लिखे। एग्जीक्यूशन विकेट यार फ्रेंड्स, जब बोल्ड पर क्लिक कर रहा हूँ बोल्ड दिखाई दे रहा, अगर अनबोल्ड किया है नॉर्मल बोल्ड, अपने ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के अंदर वर्ड एक्सेल में देखा होगा, दैट इज डिजाइंड ऑलरेडी वैकेंट फॉर माइक्रोसॉफ्ट पीपल्स, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने क्या किया है सॉफ्टवेयर डेवलप कर इसके अंदर ये फ्यूचर्स बैकएंड, लेकिन हम अपना लेवल में देखिए हम साधारण स्टूडेंट्स, लेकिन एक टेक्स्ट बॉक्स के अंदर टेक्स्ट को बोल्ड बताने से बोल्ड होने लगा थ्रू दिस कोडिंग, अनबोल्ड पर क्लिक करते हैं तो अनबोल्ड। ओके, सो नाउ फ्रेंड्स हियर, अगर एक पे समझ में आएगा तो दूसरे को वही इंप्लीमेंट करने के लिए जानबूझ के मैंने एक रन करने के बाद सॉरी कोडिंग इंप्लीमेंट होने के बाद एग्जीक्यूट कर, फिर इसको कोडिंग लिखना है इटैलिक के लिए डबल क्लिक किया, इसी को कॉपी पेस्ट कर सकता हूं मैं, अभी समय 10 मिनट है, नहीं तो क्या करना, चलिए लिखते हैं इफ चेक बॉक्स सी एच के इटैलिक आई टी ए एल आई सी हमने चेंज किया प्रॉपर्टी नाउ, देन फॉन्ट नहीं वैल्यू इक्वल टू ट्रू, देन अगर इटैलिक चेक बॉक्स ट्रू है तो टेक्स्ट बॉक्स फॉन्ट फॉन्ट के लिए जो टेक्स्ट बॉक्स हमने यूज किया उस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर फॉन्ट क्या होना है इटैलिक होना है, इज इक्वल टू ट्रू करना पड़ेगा, एल्स मींस अनचेक किया इटैलिक चेक बॉक्स को अनचेक किया मींस इटैलिक इसको हटाना चाहते हैं, एफएएलएससी फॉल्स, देखिए जो प्रॉपर्टीज स्काई ब्लू कलर में होना चाहिए नहीं तो गलत है, इसके बाद क्या करना है एंड इफ ये कोडिंग डबल क्लिक, ठीक है इफ इसके लिए कोडिंग लिख रहा हूं सी एच के उसको तो रन कर नेम दिखाई दे रहा सी एच के यू लाइन अंडरलाइन सी एच के यू एल आई एन ए डॉट वैल्यू इज इक्वल टू ट्रू, अगर ये ट्रू है तो इसके बाद देन करना है क्या टेक्स्ट फॉन्ट टेक्स्ट बॉक्स फॉन्ट के अंदर फॉन्ट को
क्या करना है, फॉन्ट अंडरलाइन यू टाइप करिए, देखिए अंडरलाइन आ गया, स्ट्राइक थ्रू भी अप्लाई कर सकते हो, चलो स्ट्राइक थ्रू के लिए भी लिखेंगे, अंडरलाइन इज इक्वल टू, देखिए डाउन एरो करके अब सेलेक्ट कर, टाइप करने की जरूरत नहीं, एल्स, ठीक है एल्स है तो क्या, अभी फास्ट लिख रहा हूं, टेक्स्ट फॉन्ट, ये टेक्स्ट बॉक्स का नेम है, ये लॉजिकल नेम, फिर फॉन्ट, ये प्रॉपर्टी, अंदर अंडरलाइन टैब इज इक्वल टू फॉल्स एंड इफ, ओके फ्रेंड्स, नाउ आई एम गोइंग टू द फॉर्म, फॉर्म के ऊपर जा रहा हूं मैं, अब रन करके देखता हूं मैं व्हाट हैपेंड, प्लीज वेट, नॉट रिस्पॉन्डिंग, नहीं किया है, ओके नाउ फ्रेंड्स लुक एट हियर, ये अभी क्लोज हो गया अपना, ये हट गया कोडिंग, सेव करते हैं, सेव करने के लिए एक्सेल, लुक एट हियर फ्रेंड्स, फाइल मेनू, सेव एज, देन कोडिंग सेव होने के लिए एक्सेल वर्कबुक के जगह पर, अगर मान लीजिए मैंने भूल गया बता देगा आपसे, चलो नाम दे देते हैं, क्या है ये चेक बॉक्स, यू कैन सेलेक्ट हियर एक्सेल मैक्रो एनेबल वर्कबुक, कहां पर सेव करना, डेस्कटॉप पर, ओके नाउ डेवलपर विजुअल बेसिक, इटैलिक कोडिंग हट गया, इसको मैं समय नहीं है कॉपी करके अभी बताया समझाया आप लोगों का, बाहर लेकर आता हूं इस कोडिंग को, बोल्ड इटैलिक, तो क्या करना है, चेकबॉक्स है ना, इफ सी एच के इटालिक डॉट फॉन्ट डॉट वैल्यू इक्वल टू ट्रू, देन क्या करना है, ये चीज अगर है तो बोल्ड का जगह पर क्या करना है, इटालिक हटा दीजिए, आ गया ना इटैलिक ट्रू करना, अगर अनचेक्ड है फॉल्स करना इटैलिक, फिर सॉरी फ्रेंड्स इट इज नॉट सेव ना, देन सम सिस्टम वाज हैंग एंड ऑटोमेटिकली एग्जिट फ्रॉम दैट कोडिंग, इफ चेक बॉक्स नाम क्या है, अंडरलाइन CH के U L I N E dot value is equal to true, then property क्या है dot underline, now we want to run this one, bold and bold italic, look at here it will be changed, अंडरलाइन अगर बोल्ड भी साथ में अप्लाई कर सकते हैं, बोल्ड एंड अंडरलाइन, इटैलिक हटा दिया, अगर अंडरलाइन भी सपोज अनबोल्ड इटैलिक अंडरलाइन देन बोल्ड, यू कैन अप्लाई एनी वन रिमूविंग, फ्रेंड्स दिस इज द कोड ऑफ टू इंप्लीमेंट italic means bold italic underline check boxes, so we want to check another one means option button, but there is no time, no problem, so I want to show this coding in MS Excel, due to that reason means through this one you can practice it in your computers, computer ke upar aap practice kar sakte ho,
होल्ड के लिए ये समाप्त डालिक दिस वन इज अंडरलाइन एचसी के चेक बॉक्स कोडिंग ए तीन बटन के लिए है अंडरलाइन वगैरह आप लोगों प्लीज कृपया खींचना तो खींच लीजिए स्क्रीनशॉट वी आर इंप्लीमेंटेड द ट्रेड आल्सो कॉम्बो बॉक्स सो वी वांट टू सी दैट वन आल्सो ये है कॉम्बो बॉक्स प्लीज मेक इट फोटो दिस कॉम्बो बॉक्स कोडिंग कॉम्बो बॉक्स का कोडिंग एक्सेल सीट पर जा With the help of you people, practice. आप इस कोडिंग के द्वारा कृपया मेहरबानी से जिसका पास लैपटॉप या डेस्कटॉप है प्रैक्टिस करिए ये कॉम्बो बॉक्स के अंदर जो हमने सेलेक्ट किया ट्रेड के लिए उसके लिए कोडिंग है सेक्शन ऑफ ट्रेड ये क्या है बोल्ड एंड इटैलिक अंडरलाइन इसके लिए ये वाली ओके सो थैंक यू फ्रेंड्स इन नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस द रिमाइनिंग वन इज ऑप्शन बटन सेकंड वन इज लिस्ट बॉक्स देन इफ टाइम इज देयर देन यू कैन चेक इट द स्क्रॉल बार आल्सो ओके माय रिक्वेस्ट इज जॉइन मैं सबसे अनुरोध कर रहा हूँ कृपया डेली मीन्स रोज ज्वाइन करिए क्लास में ताकि तब आसान से समझ सके एक दिन ज्वाइन करने के बाद दो दिन का गैप तब तो समझ नहीं पाएंगे थैंक यू फ्रेंड्स थैंक यू फॉर योर कोऑपरेशन